क्या आप हर रोज़ डाइटिंग करते हैं एक्सरसाइज करते हैं और फिर भी वजन कम नहीं होता क्या आपने ये कभी सोचा है कि शायद मेरा मेटाबॉलिज्म स्लो है या कुछ मैं गलत कर रही हूँ आज मैं आपके साथ वो आसान और साइंसी तरीके से शेयर करने वाली हूँ जो घर बैठे सिर्फ सात दिन में आपके वज़न को कम करने में मदद देगी ये सिर्फ वेट लॉस की बात नहीं है बल्कि आपकी सेहत एनर्जी और कॉन्फिडेंस को भी बूस्ट करेगा तो वीडियो के आखिर तक मेरे साथ रही है मैं आपको सात दिन का प्लान और राज बताऊंगी वो जो आपकी ज़िंदगी को बदल देगा सबसे पहले तो ये सोचें कि वज़न क्यों बढ़ता है वज़न सिर्फ खाने की मिकदार से नहीं बढ़ता बल्कि कई अवामिल शामिल होते हैं मुनासिब खाना जिसमें ज़्यादा चिकनाई मीठा और जंक फूड शामिल होता है हरकत कम करना बैठे रहने या वर्जिश ना करने से वज़न बढ़ता है हारमोनल मिसाइल थायराइड, इंसुलिन या कोर्टिसोल की ज़्यादती की वजह से चौथे नंबर पे है नींद की कमी सात से आठ घंटे नींद ना लेना मेटाबॉलिज्म को कम कर देता है सबसे लास्ट में पानी कम पीना जिसम पानी कम होने पर फ्लूड रुकने लगता है वजन कम करने के कुछ असूल हैं जो कि आपको करने चाहिए सबसे ज़्यादा पानी पीना चाहिए दिन में कम से कम आठ से दस गिलास नाश्ते से पहले और खाने से पहले भी पानी पी लें सेहतमंद सब्ज़ियाँ दालें चिकन अंडे और कम चिकनाई वाला दूध भी लाजमी पीना चाहिए छोटे खाने दिन में पाँच से छः अदद छोटे खाने रखें आप और वही खाते रहें ताकि मेटाबोलिज़म तेज़ रहे और तीन खानों से बेहतर रहें कि आप पाँच से छः छोटे खाने खाएँ वर्जिश घर में 20 से 40 मिनट वॉक करें योगा करें स्किपिंग करें या आप लाइट कार्डियो करें नींद को पूरी करना है सात से आठ घंटे आपने लाजमी तौर पर नींद को पूरी करनी है क्योंकि नींद की कमी की वजह से भी वज़न बढ़ता है जो आपको नहीं करना चाहिए ज़्यादा तली हुई चीज़ें जंक फूड वग़ैरह मीठा और सॉफ्ट ड्रिंक्स नहीं लेना चाहिए रात देर तक खाना ना खाएँ ज़्यादा बोर होकर खाना या एम्टी क्रेविंग ना रखें या बहुत कम कैलोरीज के लेना एक्सट्रीम डाइटिंग करना ये सब चीज़ें आपकी सेहत को बर्बाद कर देंगी कुछ ऐसे खाने की चीज़ें कुछ गज़ाएँ ऐसी हैं जो हमारी सेहत के लिए और हमारे जिसम के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है सबसे पहले नंबर पर यह है कि सब्ज सब्ज सब्जियाँ पालक ब्रोकली और शलजम वगैरह इससे वजन बड़ी तेज़ी से कम होने लग जाता है फल में आप सेब अनार और ब्लूबेरी लें प्रोटीन लें अंडे मुर्गी मछली दालें लें बादाम अखरोट जैतून का तेल ले लें जो कि हेल्दी फैट्स में शामिल होते हैं ग्रीन टी और लीम का पानी लाजमी आप दिन में दो से तीन दफ़ा पिए मेटाबोलिज्म को तेज करता है ऑटमील और जौ लंबे वक्त तक भूख को कम रखता है अब मैं आपको कुछ एक्सरसाइज और हरकत के बारे में बताती जो कि आप करेंगे उससे आपका वजन भी कम होने लगेगा रोज़ाना आप बीस से तीस चालीस मिनट आप तेज चलें वॉक करें और हल्की दौड़ लाजमी लगाएं और कार्डियो करें जंपिंग जैक्स करें स्किपिंग करें और योगा करें जो कि आपको मेटाबॉलिज्म को बेहतर बनाएगा और स्ट्रेस लेवल को कम कर देगा दोस्तों अगर आप रोज़ाना सिर्फ बीस मिनट वॉक करें आपके वजन में काफ़ी फ़र्क का आ जाएगा लेकिन आपने मुसलसल करना है अब मैं आपको सात दिन का मुकम्मल प्लान बना बताती हूँ डे वन में डिटॉक्स और हल्की खुराक नाश्ते में ओटमील प्लस दूध प्लस पाँच बादाम लेने हैं दोपहर में आपने सब्ज़ी कोई भी लेनी है और चपाती शाम में सबज चाय कुछ ड्राई फ्रूट्स लेने हैं मुठ्ठी भर आपने लेने इससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं लेना सब्ज़ी में आपने ऑयल बिल्कुल कम डालना है कोशिश करें कि ऑलिव ऑयल यूज़ करें और रात में आपने दाल लेनी है प्लस सब्ज़ी कोई भी ले लेनी है डे टू में प्रोटीन बढ़ाएं नाश्ते में आपने अंडा प्लस हरी सब्ज़ी लेनी है दोपहर को ग्रिल चिकन प्लस सलाद लेना है शाम को नींबू पानी या सब्ज़ चाय रात को सब्ज़ी प्लस दाल लेनी है दाल आपने पतली से पानी वाली बना के इस्तेमाल करनी है डे थ्री में कार्बो कम करें नाश्ते में आपने दही प्लस प्लस फल लेने हैं दोपहर को आपने सब्ज़ी प्लस चपाती लेनी है शाम में आपने खुश्क मेवा या सब्ज चाय लेनी है रात को दाल प्लस सब्जी डे फोर में मीठे से परहेज करना है नाश्ता ओट प्लस दूध लेने हैं दोपहर में सब्जी प्लस चपाती लेनी है शाम में सब्ज चाय प्लस सेब रात को दाल सब्ज़ी लेनी है डे फाइव हल्की वर्जिश ज़्यादा पानी नाश्ते में अंडे तीन आदद आपने एग वाइट लेने प्लस सब्ज़ी लेनी है दोपहर में सब्जी प्लस चपाती शाम को बीस मिनट हल्की की एक्सरसाइज करनी है और या आपने वाक करनी है रात को दाल प्लस सब्ज़ी लेनी है डे सिक्स मेटाबॉलिज्म बढ़ाएं नाश्ते में दही और फल लेना है दोपहर में सब्ज़ी चपाती लेनी है शाम में सबस चाय लेने हैं रात को दाल सब्जी लेनी है डे सेवन डिटॉक्स डे मुकम्मल और आराम डे नाश्ते में आपने आप ओट मील प्लस दूध लेना है दोपहर में सब्ज़ी चपाती लेनी है शाम में हल्की चहलकदमी या योगा करना है रात में दाल सब्जी लेनी है कुछ मैं आपको इजाफ़ी टिप्स बताती हूँ जिसको करने से आपका वजन बहुत बेहतर हो जाएगा लीमो पानी रोज़ाना आपने सुबह निहार मुंह लेना है अगर आप लीम इस्तेमाल कर सकते तो आप सिर्फ़ गर्म पानी दो गिलास ले सकते हैं चाय या काफ़ी अगर लेते हैं तो बग़ैर शक्कर के लें और चीनी के लें नींद को आप लाजमी पूरी किया करें और स्ट्रेस लेवल वज़न को बढ़ाता है और कोटेसोल कम करें अपने स्माल मील में हमेशा प्रोटीन और फाइबर शामिल करें तो दोस्तों ये था हमारा मुकम्मल सात दिन का वेट लॉस प्लान याद रखें वज़न कम करना सिर्फ डाइटिंग या एक्सरसाइज का मामला नहीं होता ये एक लाइफ चेंज होता है अगर आप पानी ज़्यादा पियेंगे सेहतमंद खाएंगे छोटे छोटे मील्स लेंगे और रोज़ाना थोड़ी हरकत करेंगे तो फ़र्क वाज नज़र आएगा और सबसे अहम बात सब्र और मुस्तकिल मिजाजी रखें क्योंकि कोई भी प्लान ओवरनाइट काम नहीं करता तो दोस्तों आज से ही ये शुरू करें अपने आप को मोटिवेट करें और अपनी सेहत और और कॉन्फिडेंस में इन्वेस्टमेंट करें मैं आपको अगली वीडियो में मज़द कुछ एडवांस टिप्स और एक्सरसाइज बताऊँगी जो तो चैनल को फॉलो करना ना भूलें अपनी सेहत का ख्याल रखें खुश रहें और याद रखें हर दिन एक नया मौका है अपने आप को बेहतर बनाने का